हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू ऑनलाइन मेडिसिन डिटेल। आज बात करने वाले दोस्तों हमदर्द की स्वालिन के बारे में। क्या इसके यूज़ है दोस्तों, कैसे इसको यूज़ करना है, किन बीमारी में इसका यूज़ करते हैं दोस्तों। लेकिन जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबाना दोस्तों ना भूलें, जिससे आने वाली लेटेस्ट मेडिसिन की जानकारी, हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक में जानकारी से दोस्तों सबसे पहले आप तक पहुँच सके। आइए बात करते हैं दोस्तों स्वालिन के बारे में। अगर आपको दोस्तों कफ है या कोल्ड है दोस्तों, या दोस्तों खांसी हो रही है आपको, तो उसमें दोस्तों स्वालिन काफ़ी अच्छी मदद करेगी। क्या है कि दोस्तों जो मौसम होता है वो चेंज होता रहता है, इसलिए क्या है कि जो खांसी है और जो जुकाम है, कोल्ड है, वो हो जाता है दोस्तों नॉर्मली। तो दोस्तों जो स्वालिन टैबलेट है, इससे दोस्तों काफ़ी अच्छी मदद मिलेगी आपको। इसके अंदर दोस्तों तुलसी का यूज किया गया है, मुलैठी का यूज किया गया है दोस्तों, और बनसा का यूज किया गया है दोस्तों। ये दोस्तों हमारे लिए दोस्तों काफ़ी अच्छी है दोस्तों। जो हमारा कोल्ड होता है उसको दूर करने के लिए, या दोस्तों गले में खराश है उसके लिए दोस्तों काफ़ी अच्छी चीज़ है दोस्तों। ये 65 रुपीज़ की आपको दोस्तों नज़दीकी केमिस्ट शॉप पे मिल जाएगी। 60 टैबलेट की पैकिंग के साथ आती है दोस्तों ये। इसका यूज़ दोस्तों टैबलेट का आप दिन में 2 बार भी कर सकते हो। बाकी दोस्तों अगर आपका दोस्तों टैबलेट खाने का मन नहीं है, तो दोस्तों इसका जो काढ़ा होता है दोस्तों वो भी बना सकते हैं। कैसे करना है दोस्तों, 100 ml पानी लेना है, 100 ml के आसपास पानी लेना है। उसमें 4 मतलब दोस्तों टैबलेट्स होती है, उसको दोस्तों इसमें ऐड कर देना पानी के अंदर। उसको दोस्तों अच्छी तरीके से मिला लेना है। उसके बाद दोस्तों उसका यूज़ करना है शाम को सोने से पहले। अगर आपको दोस्तों कोल्ड है, कफ है, तो दोस्तों उसमें काफ़ी अच्छी मदद मिलेगी आपको। फुल्ली आयुर्वेदिक मेडिसिन है दोस्तों। इसका यूज़ दोस्तों कर सकते हो आप। अगर आपको दोस्तों कोल्ड है या कफ है दोस्तों आपके गले में, उसमें दोस्तों काफ़ी अच्छी राहत मिलेगी आपको। नज़दीकी केमिस्ट शॉप पे दोस्तों इसके पाउच भी मिल जाएगी। 4 टैबलेट की पैकिंग के साथ आते हैं दोस्तों। 4 पीस की आपको नज़दीकी केमिस्ट शॉप पे मिल जाएगी दोस्तों, आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। ये थी बात दोस्तों हमदर्द स्वालिन के बारे में डिटेल। इससे रिलेटेड आपको और भी कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं दोस्तों। और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दोस्तों बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली दोस्तों मेरी मेडिसिन की जानकारी, हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक में जानकारी दोस्तों सबसे पहले आप तक पहुंच जाए दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, बाय, टेक केयर। मिलते हैं नई वीडियो के साथ।